आज हम करेंगे सिंगापुर की नाइट मार्केट में सफ़र। सिंगापुर की नाइट मार्केट्स बहुत मशहूर है, स्पेशली उनके टंगालू के लिए, मैंगोस, कोकोनट और यहाँ के नेशनल फ्रूट डूरियन के लिए। यहाँ पे तरह तरह के नूडल्स, फ्राइड बनाना स्टिक्स, कॉर्न ऑन द कॉब्स, चीज़ स्टिक्स, एनोकी मशरूम्स और इजिप्शियन रोटी भी मिलती है। सबसे फेमस है यहाँ पे कूलर्स, मिड कूलर्स, लीची कूलर्स जो बहुत फेमस हैं। तो क्या आप आना चाहेंगे सिंगापुर की नाइट मार्केट में सफ़र करने?